नमस्ते दोस्तों, आज मैं आ गया है अपने खेत में गया था और वहाँ मैंने अपने चाचा से मुझे ट्रैक्टर चलाना सिखाया। सोचा था मुश्किल होगा पर ये तो आसान निकला। चाचा ने मुझे बताया कि कैसे गेयर डालते हैं, कैसे आप चलाते हो, कैसे स्टीयरिंग मूवमेंट करते हैं और मैं इसलिए मैं थोड़ा ट्रैक्टर चलाना सीख भी गया। और आज मैं ट्रैक्टर चलाते हुए मुझे बहुत मज़ा आ रहा है और ये खेत में पूरा खेत खुला है और आराम से कुछ भी एक्सीडेंट होने का डर नहीं है। आराम से मस्ती से ट्रैक्टर चलाओ और मेरे चाचा देख रहे हैं, पूरा गाइड कर रहे हैं मुझे बहुत अच्छा लगा। आप कमेंट करके बताइए।